الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ما بعد خیر مقدم ہے ناظرین آپ کا اسلام میں نوجوانوں کے جنسی مسائل کے پروگرام میں ہم آپ کو ایک بہت ضروری چیز سمجھانا چاہتے ہیں اس ضروری چیز کی طرف توجہ نہ دینے کی وجہ سے بہت سارے نوجوان اپنی جوانی کو گھن لگا لیتے ہیں جوانی تباہ ہو جاتی ہے زندگانی مایوسی کا شکار ہو جاتی ہے اور اگر آدمی سدھرنے کے لیے تیار نہ ہو اور یوں ہی بڑھتا چلا جائے تو آخر انجام اس کا دیوانگی تشنج اور پاگل پن ہوتا ہے اس لیے اس سے پہلے کہ ہم مجامعت مباشرت یا ہم بستری کے آداب اصول قواعد آپ کو سمجھائیں ضروری خیال کرتے ہیں کہ آپ کو یہ بتلائیں کہ یہ چیز جو بظاہر بہت لذت بھری اور رس بھری بڑی میٹھی بڑی لذیذ لگتی ہے یہ بہت خطرناک بھی ہے اگر آپ نے صحت کے اصول کو نہیں اپنایا حدود سے باہر نکلنے کی کوشش کی تو یہ آپ کی زندگی کو لے بیٹھے گی اس لیے آپ پہلے اس کے لیے اپنے آپ کو تیار کیجئے کہ آپ کو کون سی زندگی گزارنا ہے چند روزہ لذت و آرام کی زندگی اور باقی زندگی تکلیف اور پریشانی میں یا پوری زندگی آپ چاہتے ہیں کہ یہ لذت ایک خاص انداز سے آپ کو حاصل رہے اور اس طرح سے پوری زندگی پر یہ لذت آپ کے محیط ہو جائے ظاہر ہے سونے کا انڈا دینے والی مرغی کو اگر آپ پالتے ہیں پوستے ہیں اور روزانہ ایک انڈا اس سے لے کر اپنی ضروریات پوری کرتے ہیں اور اس طرح سے اس مرغی کی زندگی کو باقی رکھتے ہیں تو آپ زندگی بھر ایک انڈا سونے کا پاتے رہیں گے لیکن سارے انڈے ایک ہی دن اگر آپ حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو ظاہر ہے اس میں نہ آپ کو انڈا ملے گا اور نہ مرغی باقی رہے گی اس لیے جو بات ہم آپ کو بتانے جا رہے ہیں آپ اس کو اچھی طرح سے سنیے اگر آپ نے اس کو اچھی طرح سے دھیان میں رکھا تو آپ کی زندگی بہتر اچھی اور خاص طور سے معاشرتی زندگی میاں بیوی کی اچھی زندگی اچھی اور صحت مند اولاد یہ سب کچھ آپ کو حاصل ہوگا تو ناظرین کبھی آپ نے یہ سنا کہ فلاں بیل فلاں بھینسا یا فلاں بکرا وہ بانج ہے انین ہے نامرد ہے سنا آپ نے نہیں سنا ہوگا لیکن مردوں کے بارے میں آپ نے اکثر سنا ہوگا نامرد ہے اس کے گھر اولاد نہیں ہے یہ بیکار ہے عورتوں کے سلسلے میں سنا ہوگا یہ بانج ہے ایسا کیوں ہے قدرت کے قوانین قدرت کی عنایات اس کے التفات یہ سب کے لیے ایک جیسے ہیں لیکن انسانی زندگی میں یہ چیزیں اکثر پائی جاتی ہیں اور خاص طور سے اگر آپ نے غور کیا ہو تو بڑے لوگوں کے یہاں جن کے پاس ریل پیل ہے مال و دولت کی جو بڑے زمیندار ہیں بڑے امیر ہیں ان کے یہاں یہ آپ کو اکثر دیکھنے کو ملے گا کہ اولاد نہیں ہے ایک شادی کی اولاد نہیں ہوئی دوسری شادی کی اولاد نہیں ہوئی تیسری کی اولاد نہیں ہوئی بڑے جتن کیے دوائیں بڑی کہیں بڑی بڑی دور سے حکیم بلائے وید بلائے ڈاکٹر بلائے تمام طرح کے جتن کر لیے لیکن اولاد نام کی کوئی چیز ان کے نصیب میں نہیں ہے لیکن اس کے برخلاف ہم دیکھتے ہیں غریب آدمی وہ چاہتا ہے کہ میرے گھر بس دو تین اولاد اتنی کافی ہے وہ اللہ تعالیٰ نہ دے کسی اور کو دے دے لیکن ہر سال اس کی اولاد ہو جاتی ہے وہ چاہتا ہے نہ ہو اور اس کی ہو جاتی ہے مالدار چاہتا ہے وہ ہو اور اس کی ہوتی نہیں ہے ان تمام چیزوں میں اللہ رب العزت کی عنایات کے علاوہ ہماری بے اعتدالیوں کو زیادہ دخل ہوتا ہے بے اعتدالی ہمیں کبھی کبھی انین بنا دیتی ہے ہمیں کبھی کبھی نامرد بنا دیتی ہے ہمیں
बज़ाहिर हम तंदुरुस्त मालूम होते हैं लेकिन अंदर से हम खोखले हो जाते हैं, हमारा आसाबी निज़ाम तबाह हो जाता है, तनासुली निज़ाम तबाह हो जाता है, आज़ाए रईसा हमारे बर्बाद हो जाते हैं। इंसानों में नामर्द लेकिन जानवरों में नामर्द नहीं, क्यों, वजह क्या है इसकी? असल हकीकत तो अल्लाह रब्बुल इज्जत जानता है, लेकिन एक हकीकत जो हमारे मुताले में आती है, जिसको हम महसूस करते हैं, वो ये है, चौपाए मिलन करते हैं, मुजामियत करते हैं, लेकिन दूसरी मुजामियत के लिए उनको काफ़ी वक्त दरकार होता है, और इस दरमियान में वो अपनी ज़ायशुदा कुव्वतों के हुसूल और ज़ायशुदा अनासिर की तरमीम का वक्त अच्छा खासा पा लेते हैं। लेकिन इंसान हद एतदाल से गुज़रने के सबब इतनी कसरत के साथ जमा करता है कि उसको इसका मौका नहीं मिलता, आज़ाए रईसा तबाह हो जाते हैं और आसाब उसके जवाब दे जाते हैं। आपको मालूम है कि हमारे आसाब, जिनके ऊपर हमारा सारा जिस्म खड़ा हुआ, बहुत हद तक इनका ताल्लुक़ हमारे जिस्म में पैदा होने वाले खून से है, और जो मादा मनविया मुजामियत के मुबाशरत में ज़ाय होता है उसकी बड़ी मकदार खून से बनती है, और जब हम उसको बेदरेगयून खर्च करते रहते हैं, निकालते रहते हैं, तो आसाबी निज़ाम हमारा दिन ब दिन कमज़ोर से कमज़ोर तक होता चला जाता है, और मौका उसको तलाफ़ी और तरमीम का मिलता नहीं, इसलिए दिन ब दिन ज़ौफ़ लाहिक होता है, फिर हमारे आसाब मुतवत्तिर हो जाते, आसाब में ऐठन शुरू हो जाती, पैरों की पिंडलियों में ऐठन, सारे बदन में सुस्ती और काहली, तबीयत में गिरावट, किसी चीज़ में दिल ना लगना, खाने पीने की ख्वाहिश भी तकरीबन ख़त्म हो जाना, ये ऐसी अलामत हैं जो इस बात को दर्शाती हैं कि हमारा आसाबी निज़ाम बीमार हो गया है। हमें क्या चाहिए? हमें चाहिए कि इसकी अच्छी तरह से देखभाल करें, उसके इलाज की तरफ तवज्जो दें, और जिस वजह से ये कमज़ोरी लाहिक हो रही है, हमारा आसाबी निज़ाम टूट रहा है, गिर रहा है, तबाह हो रहा है, बर्बाद हो रहा है, इस निज़ाम को हम बनाने की कोशिश करें। जब किसी आदमी के अंदर इस तरह की कैफियतें पैदा हो जाएं, हर वक्त काहली सुस्ती, किसी काम को तबीयत ना चाहे, बदन में कसलमंदी बनी रहे, हाथ पैर कांपें, गुस्सा बहुत ज़्यादा आए, दिमाग थोड़ा सा काम करे और थकान महसूस करे, कुव्वत इरादी कमज़ोर हो जाए, कोई फ़ैसला लेने में हम सक्षम ना रहे, कभी दिल में आए ऐसा करना चाहिए, कभी दिल में नहीं नहीं ऐसा नहीं करना चाहिए, ऐसा करना चाहिए, नहीं नहीं ऐसा करेंगे तो ऐसा हो जाएगा, वक्त बहुत लगता है और कुव्वत फ़ैसला हमारी इस कदर मुतासर होती है कि हम किसी नतीजे पर नहीं पहुँच पाते, दिल में अजीब सी वहशत, गैर मरई अनदेखी कुव्वतों का खौफ वहशत तारी रहता है, तन्हाई में बैठते हैं तो जी नहीं लगता, यारों में जाकर बैठते हैं तो थोड़ी देर के बाद तबीयत उकताने लगती है, ये कैफियतें हमें ये पैगाम देती हैं कि मियाँ आपका आसाबी निज़ाम बीमार हो गया है, जल्द इसकी ख़बर लीजिए, इसको दुरुस्त करने की कोशिश कीजिए। लेकिन इंसान अपनी गफलत की वजह से, जहालत की वजह से, ना जानने की वजह से इस तरफ तवज्जो नहीं देता, और दिन ब दिन हालत उसकी ख़राब होती जाती है। नाज़रीन, हम आगे आपको बतलाएंगे कि ये बात सिर्फ उन लोगों में नहीं होती जो शादीशुदा है, बल्कि ये कैफियत उनमें भी हो जाती है जिन्होंने अभी शादी नहीं की है। तो ऐसा क्यों होता है,
इंतज़ार कीजिए, इस वक्त हम एक छोटा सा ब्रेक ले रहे हैं, इंशाल्लाह फिर मिलते हैं ब्रेक के बाद। नाज़रीन, खैर मकदम है आपका। एक बार फिर इस्लाम में नौजवानों के जिंसी मसाइल के प्रोग्राम में हमने आपको बतलाया, इंसान मुजामियत की कसरत की वजह से दिन ब दिन ज़ईफ़ से ज़ईफ़ तर होता चला जाता है, आसाबी कमज़ोरी इंतहा को पहुँच जाती है, और अगर वो इस्लाह ना करे, इलाज ना करे और अपनी हालत को सुधारने की तरफ तवज्जो ना दे तो फिर हालात बहुत बुरे और बद से बदतर हो जाते हैं। लेकिन बहुत सारे लोग सोचते हैं कि ये शादीशुदा ज़िंदगी में ही ऐसा होता है, लेकिन बात ऐसी नहीं है। गैर शादीशुदा 18 साल से 24-25 साल के दरमियान के नौजवान लड़कों और लड़कियों में अक्सर ये सूरत हाल देखी गई है। इनकी तो अभी शादी नहीं हुई, इनको इस तरह की सूरत हाल से क्यों दो चार होना पड़ता है? रातों को नींद आती नहीं, दिन को भी नहीं आती, काम में जी लगता नहीं, दिन भर घूमते फिरते हैं, चलो इसके पास चलो, चलो उसके पास चलो, और उसके पास जाने के बाद थोड़ी देर में फिर तबीयत घबराने लगती है, चलो उठो यहाँ से कहीं और चलें। आँख अगर लगती भी है, नींद आती भी है, तो जैसे ही आँख लगी वैसे ही ख्वाबों का सिलसिला शुरू हो जाता है, और ख्वाब हैं कि ख़त्म होने का नाम नहीं लेते, लेकिन जब आँख खुलती है तो कोई ख्वाब याद नहीं रहता, तबीयत में बेकैफ़ी रहती है, खाने पीने की तरफ कोई ख़ास तवज्जो नहीं रहती, साथ ही पहनने ओढ़ने बनने संवरने की तरफ भी तबीयत माइल नहीं होती। ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है कि ये नौजवान लड़के, ये नौजवान लड़कियां हद से ज़्यादा सोच रहे हैं, अपनी आने वाली ज़िंदगी के लिए अभी से गैर ज़रूरी प्लानिंग कर रहे हैं, दिन भर अपने दिमाग को मशगूल रखते हैं, कभी उसको चैन नहीं लेने देते, तन्हाई में बैठते हैं तो ख्यालों का सिलसिला दराज हो जाता है, यार दोस्तों की महफिलों से भागते हैं, तन्हाई पसंद हो जाते हैं, इश्किया नावल पढ़ना, इश्किया फिल्में देखना, फिल्मी सितारे और फिल्मी डाइजेस्ट, फिल्मी रिसाले इनके ज़रे मुताला रहते हैं। इन कैफियतों से निकलने का एक ही इलाज है, अपनी खुराक पर ध्यान दें, हल्की और जूद हज़म ग़िज़ाएँ इस्तेमाल करें, अच्छी नींद लें, रातों को बेकार ना जागें, फ़ोन, व्हाट्सएप, नेट और दूसरी चीज़ों से कुछ दिन के लिए अपना नाता तोड़ लें, शाम होते ही वक्त पर खाना खा लें और वक्त पर सोने की कोशिश करें। रातों को जागना ये हमारे आसाबी तनाव के लिए बहुत ज़्यादा सबब बनता है, आसाबी तनाव का बहुत बड़ा ज़रिया है रातों को जागकर बेकार की मशगूलियतों में अपने आप को लगाए रखना। इसी के साथ अगर नींद नहीं आती, सर पर कोई ठंडा तेल इस्तेमाल करें, मुकव्वी, रोगने काहू, रोगने कद्दू, रोगने बादाम, इस तरह के तेल इस्तेमाल करें और अच्छी तरह से मालिश करें। बाल ज़्यादा बड़े हैं तो बाल कटवा लें ताकि हल्के हो जाएं, ताकि तेल अच्छी तरह से जज्ब हो। फिर जब सोने को चलें तो आप वज़ू कर लें, वज़ू कर लें, मुमकिन हो मौसम अगर मुनासिब है तो गुसल कर लें, और फिर भी नींद नहीं आती है तो थोड़ी सी वर्जिश करें, अपने आप को थकाएं, और थकाने के बाद फिर हल्का सा गुसल करें या वज़ू कर लें, और फिर उसके बाद सोएं। अपने हाथों और पैरों की उंगलियों के दरमियान, जिसको पैरों और उंगलियों की गाई कहते हैं, इसमें तेल लगाकर अच्छी सी मसाज करें हाथों में और पैरों में, और फिर सोने की कोशिश करें, और घर वालों को कह दें कि जब तक मैं सोता रहूं कोई मुझे जगाने की कोशिश ना करे। अगर आपकी नींद नॉर्मल हो जाएगी तो आप
ज़हनी तनाव और इंतशार से निकल आएंगे। मुकव्वी आसाब दवाएं इस्तेमाल करें, लेकिन याद रखें एलोपैथिक दवाएं नहीं, ट्रैंकुलाइज़र नहीं, नशावर दवाएं नहीं, ऐसी गोलियां नहीं जिनके खाने से नींद आती है, क्योंकि ये दवा नहीं बल्कि ये बीमारी है। यूनानी दवाएं, आयुर्वेदिक दवाएं, ऐसी दवाएं इस्तेमाल करें जो आपके जिस्म के टूटे फूटे हिस्सों में अच्छी तरह से तरमीम कर सकें, उनकी तलाफी कर सकें, उनकी मरम्मत कर सकें। ऐसे पदार्थ लें जिनमें सोना हो, जिनमें चांदी हो, आंवला लें, चांदी के वर्क लगा कर उसको इस्तेमाल करें। खमीरे लें जिससे आपके जिस्म में एक एतदाल की हद तक, लेकिन खबरदार ऐसे खमीरे ना लें जैसे खमीरा अब्रेशम, जो गर्मी पैदा करे, आपके मसाने की गर्मी आपको मज़ीद इस बीमारी से दो चार कर देगी। तो ऐसे खमीरे ना लें जो आपके जिस्म में गर्मी पैदा करे। बेहतर ये होगा किसी अच्छे जानकार हकीम से जाकर मिलें और अपनी पूरी कैफियत बग़ैर शर्म के, बग़ैर किसी लिहाज के उसको बतला दें। अगर कोई गलत कारी में आप मुबतला थे वो भी बतला दें। मुजदनी की या किसी और की कोई ऐसी गलत हरकत आपसे सरजद हुई है तो उसका भी इजहार कर दें, ताकि वो मुनासिब अंदाज में आपका इलाज कर सके। कुछ दिनों में, तकरीबन एक से डेढ़ महीने के अंदर अंदर आप नॉर्मल हो जाएंगे। ये तो आपके लिए हिदायतें थीं जब आप गैर शादीशुदा हैं, और आप शादीशुदा हैं तो आपके लिए इन्हीं हिदायतों के साथ साथ सबसे बड़ी हिदायत ये है कि आप जिंसी ताल्लुक कायम करने में एतदाल बरतें। बल्कि अगर आप छोड़ सकते हो दो चार हफ्ते के लिए तो आप इसको छोड़ दें, वरना इसका वक्फा इतना तवील कर दें कि जब तक अंदर से आपके जिस्म में मुतालबा शदीद ना हो जाए तब तक आप इसके करीब ना जाएं। और ये मुतालबा शदीद तभी होता है जब अंदर से आपका जिस्म चाहता है और आपका जहन अपने आप बग़ैर जिस्म के मुतालबे के, ख्यालात के ज़रिए, बातों के ज़रिए, फिल्में देखकर, फिल्मी रसाले देखकर, ऐसा माहौल मसनूई तैयार करके मुजामियत के लिए तैयार होना या करना, ये आपके लिए ख़तरनाक है, इससे बचिए। तो हमने आपको बताया कि देखिए मुजामियत की कसरत ये आपके लिए कमज़ोरी का सबब बनेगी, आपके आसाब को तबाह और बर्बाद कर देगी। आसाबी कमज़ोरी आपको लाहिक हुई है, उसकी अलामत हमने आपको थोड़ी सी बतलाई। अगर आपके दिल में वहशत और खौफ का दाइया बना रहता है, सर चकराता है, आप महसूस करते हैं हाफ़ज़ा आपका कमज़ोर हो रहा है, या आपको निसियान की, भूलने की बीमारी हो रही है, नींद कम आ रही है, ख्वाब बहुत आ रहे हैं, ख्यालात मुसलसल आते रहते हैं, कभी आप खाली नहीं रहते, सांस फूलता है, चेहरा आपका पीला पड़ रहा है, हाजमा दुरुस्त नहीं है, कब्ज़ अक्सर बना रहता है, तो आप ये मान के चलिए कि आपका आसाबी निज़ाम बीमार हो गया है, इसको दुरुस्त करने की ज़रूरत है आपको। अगर सांस फूले, चेहरा जर्द पड़े और हया व शर्म से आंखें नीची रखने की आदत बन जाए, किसी से बात करें तो आंख मिलाकर बात ना कर सकें बल्कि नज़रें नीची करके बात करें, निगाह आपकी गिरने लगे, चश्मा आपका बढ़ जाए, नहीं लगाते थे तो लगाने की ज़रूरत हो जाए, लगाते थे तो उसका नंबर बढ़ जाए, ये सारी अलामतें हैं कि आप असबी कमज़ोरी में गिरफ़्तार हो गए हैं। ज़रूरत है आपको इस बात की कि आप किसी मोतबर अच्छे जानकार तजर्बेकार तबीब से मिलें और उसके ज़ेर इलाज रहें। ऐसी हालत में अक्सर ऐसा होता है कि हल्की सी खराश कपड़े की या इश्किया कोई मज़मून, नज़्म, गाना सुना तो, या माशूक से बात की, फ़ोन पर किसी से बात की, या इस तरह के ख्यालात दिल में आए, कोई किताब या नावल आप पढ़ रहे थे तो आपको हल्की सी खेजिश
पैदा होती है, खफीफ सा आला तनासुल में इंतशार होता है और फिर मनी खारिज हो जाती है। इसी को अतिब्बा जरियान कहते हैं। जब ऐसी कैफियत पैदा हो जाए तो आपको मुकव्विये बा दाफे जरियान दवाएं लेने की ज़रूरत होती है, और इन तमाम पाबंदियों के साथ कि आप मुजामियत से परहेज़ करें, ज़ूद हज़म ग़िज़ाएँ खाएँ, बेहतर से बेहतर आराम लेने की कोशिश करें, मुकव्वी ग़िज़ा खाएँ, कब्ज़ को दूर करें, अपने हाजमे को दुरुस्त करें, जिस कदर जल्द ये कैफियत आपकी तब्दील होगी उतना ही आप जल्दी सेहतमंद होंगे। कभी कभी ये बीमारी इस कदर तरक्की करती है कि इंतशार बिल्कुल ख़त्म हो जाता है और आदमी अपने आप को नामर्द समझने लगता है। फिर बाज़ार में बैठे हुए अताई डॉक्टरों और हकीमों से इलाज कराता है, वो कभी तेल दे देते हैं, कभी कुछ जमात दे देते हैं, कभी कुछ और चीज़ दे देते हैं, इसको लगाओ, इसको बांधो और इसको ये करो, और कभी कभी उससे हमारी सारी ज़िंदगी तबाह हो जाती है। बेहतर यह है कि इस तरह के हकीमों से राबता करने के बजाय आप किसी तजर्बाकार हकीम और डॉक्टर से मिले और अपने आप को दुरुस्त करने की कोशिश करें। अगर आपकी सेहत अच्छी है, आसाबी निज़ाम आपका मजबूत है, तो आपकी इज़दवाजी ज़िंदगी बेहतर रहेगी और सारी ज़िंदगी आप खुश व खुर्रम रह सकेंगे और औलाद से भी सरफराज होंगे, वरना ये सारी चीज़ें आपसे छिन जाएंगी। परवरदिगार आपको नेक अमल करने की तौफीक अता फरमाए। हम दुआ करते हैं आपके लिए कि परवरदिगार आपको इस तरह की बीमारियों से दूर रखे, लेकिन ज़रूरत है कि आप भी इन बातों पर अच्छी तरह से गौर करके अमल करने की कोशिश करें। अगले शुमारे का इंतज़ार करना आपको होगा। हम यहाँ पर आज के इस शुमारे को इख्तिताम तक पहुँचने का ऐलान करते हैं, फिर मिलेंगे इंशाल्लाह। अल्लाह हाफिज़। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।